तो हेलो दोस्तों, क्या आपकी स्कूटी के भी ब्रेक लगाते हुए कुछ इस तरीके से आवाज़ करते हैं? तो ये हमारे पास यामा की एरोक्स आई है। इसमें ब्रेक लगा रहे थे तो ब्रेक से बहुत बुरी आवाज़ आ रही थी। अभी हम सबसे पहले इसका रियर व्हील ओपन करने वाले हैं। उसके लिए हमें सबसे पहले इसका साइलेंसर ओपन करना पड़ेगा, जिसमें कि 3 नट बाहर होते हैं 14 नंबर के और 2 आगे। साइलेंसर ओपन करने के लिए ये व्हील का जो फाउंडेशन है हमें इसे बाहर निकालना होगा। 14 नंबर के इसके बोल्ट खोलने हैं और शोकर खोलना है। फिर हमें ये व्हील के जो है बड़ा वाला नट खोलना है। ये फाउंडेशन इस तरीके से हम खींच के बाहर कर लेंगे और कुछ इस तरीके से इसका पहिया भी बाहर आ जाएगा। तो पहिया बाहर आ करके देखना ब्रेक शूज़ के कितने ज़्यादा जो है डस्ट में हो रहे हैं, मैटी हो रहे हैं। अभी हम इन पर एक मार के इसे फिट कर देंगे। ये देखिए हमने फिट कर दिया है। दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो वीडियो को लाइक कीजिए, पेज को फॉलो कीजिए।